कुछ इस तरह सा नाकुरी के साथ आप लोग को मैं स्वागत करता है। और मेरा पीछे देखो बहुत ब्यूटीफुल नाकुरी है, यानी कि इसी नाकुरी के साथ हम लोग अपना पुतुरी को भी साथ में ले चलना चाहिए कि अपना नाकुरी को छोड़ने से हम लोग का पुतुरी जो लॉन्ग लाइफ नहीं जी सकेगा। तो इसलिए अपना पुतुरी को भी ज़्यादा लॉन्ग लाइफ रखने के लिए तो आप लोग नाकुरी के साथ इंजॉय करने से अच्छा रहे।